Good morning, dear students. Today, once again, we will start poem number 3, Rain on the Roof, composed by Coates Kinney. It's a poetry section of the English literature portion. So, every student will listen me carefully and try to understand the meaning of the third stanza of this poem. Students, I have already written the difficult word meaning in front of you. You can look at the blackboard. So, try to understand the meaning of this poem. Now in memory comes my mother. Now in memory comes my mother. यानी अब मेरी यादों में मेरी माँ आती है. ठीक है, मेरी माँ अब मेरी यादों में आती है. यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि मुझे मेरी माँ की याद आती है. As she used in years ago, as she used in years ago, जैसा कि वो पिछले बीते हुए वर्षों में किया करती थी. ठीक है, जैसा कि मेरी माँ पिछले बीते हुए वर्षों में किया करती थी, अब मुझे मेरी माँ की याद आती है. ठीक है, कि वो पिछले वर्षों में क्या किया करती थी, जो वर्ष बीत गए हैं उनमें क्या किया करती थी. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स अर्थात जो स्वप्न जो देखती थी. ठीक है, जो स्वप्न दृष्टाओं को देखती थी वो उनका सम्मान किया करती थी. ठीक है, as she left them till the dawn, as she left them till the dawn, और वो सपनों का सम्मान तो करते थे, जो स्वप्न देखते थे दृष्टाओं को देखते थे. ठीक है, स्वप्न दृष्टाओं को देखते थे, उनका सम्मान करते थे, लेकिन वो उनको छोड़ दिया करती थी. कैसे उनको छोड़ दिया करती थी उन सभी को? टिल द डॉन, यानी उषा काल के पहले. एर मतलब होता पहले, लेकिन वो उषा काल के पहले ही उन स्वप्न दृष्टाओं को वो छोड़ दिया करते थे. फिर समझते हैं बेटा इसका मतलब. नाउ इन मेमोरी कम्स माय मदर, अब मेरी याद में मेरी माँ आती है. एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगो, कि वो पिछले वर्षों में वो क्या किया करती थी. ठीक है, टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, क्योंकि वो क्या क्या करते थे पिछले वर्षों में, जो उनके वर्ष जो बीत चुके थे उसमें वो स्वप्न दृष्टाओं का सम्मान किया करते थे. एज शी लेफ्ट देम टिल द डॉन, और उषा काल के पहले ही अर्थात इन द अर्ली इन द मॉर्निंग, यानी कि उषा काल उसको बोलते हैं. तो उस समय तक वो उन स्वप्न दृष्टाओं को छोड़ दिया करती थी, उनसे पहले छोड़ दिया करती थी. तो बच्चों ये स्टैंजा का मतलब था. अब मैं इसी स्टैंजाज पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस लिख कर दे रहा हूँ और आप लोग उसके आंसर करेंगे. तो क्या क्वेश्चन लिखते हैं हम लोग बेटा इसके? बेटा पहला क्वेश्चन है, व्हाट डज द पोएट्स मदर, व्हाट डज द पोएट्स मदर कम इन हिज, when does the poet's mother comes in his memory? इसका अर्थ ये है कि कवि की माँ कवि की यादों में कब आती हैं. कवि की माँ उसकी यादों में कब आती हैं, ये क्वेश्चन का मतलब. ठीक है बेटा.
अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 2। हाउ डिड द poet's mother treat the dreamers? हाउ डिड द पोएट्स मदर ट्रीट द ड्रीमर्स, अर्थात जो कवि की जो माँ थी वो स्वप्नों के साथ कैसा व्यवहार करती थी, उनके साथ कैसा रवैया इख्तियार करती थी। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर 3। Who are the darling dreamers? The darling dreamers. Who are the darling dreamers? यानी स्वप्न दृष्टाओं कौन है। ठीक है, डार्लिंग ड्रीमर्स कौन है, यानी कि स्वप्न दृष्टा कौन है। ठीक है, कौन है। अगला क्वेश्चन नंबर 4। गिव द मीनिंग of error, यानी एरर शब्द का जो हमें कब बताना है, अर्थ बताना है। अर्थात हमें इसकी सिमिलर मीनिंग लिखनी है, इसका हिंदी में अर्थ नहीं लिखना है, केवल इंग्लिश में लिखना है, इसका इंग्लिश टू इंग्लिश मीन्स लिखना है। ठीक है, तो बच्चों ये आपके इसी स्टैंडा पर बेस्ड क्वेश्चन है, आप लोग इसे करेंगे और अपने इंग्लिश के पीरियड में अपना वर्क जरूर से ज़रूर सेंड करेंगे। थैंक यू स्टूडेंट।